ठीक है, तो देखते हैं रिफ्लेक्शन में क्वेश्चंस। सपोज एक कैंटिलीवर बीम है जहाँ पे लोड लग रहा है एट द एंड पॉइंट, ठीक है, तो टोटल लेंथ l, फाइंड आउट मुझे क्या करना है, स्ट्रेन एनर्जी इक्वल टू व्हाट, रिफ्लेक्शन इक्वल टू व्हाट एंड स्लोप इक्वल टू व्हाट, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं स्टार्टिंग से स्ट्रेन एनर्जी क्या होती है। प्रीवियसली मैंने बता चुका हूँ आप लोगों को क्या, स्ट्रेन एनर्जी इक्वल टू 0 to L m स्क्वायर अपॉन 2EI dx, ये बताया अभी, ठीक है। तो मुझे क्या निकालना है कि मोमेंट को वैल्यू अगर निकाल लेते हैं वहां से यहाँ पे पुट कर देंगे तो मेरा आंसर आ जाएगा। चलो देखते हैं अब मोमेंट कैसे निकाल लेते हैं। सपोज मान लो एक क्रॉस सेक्शन कट कर लिए x है, तो दिक्कत कितने डिस्टेंस है, x डिस्टेंस है, ठीक है। तो मोमेंट इक्वल टू क्या हो जाएगा, माइनस p इंटू एक्स। मैंने साइन क्यों लिखा, क्योंकि अगर तुम्हारा डाउनवर्ड फोर्स अगर लगती है तो वो तुम्हारा नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट होती है, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पे मोमेंट की वैल्यू निकल गई, इसी मोमेंट की वैल्यू को वहां पे पुट कर देते हैं, करके देखो स्ट्रेन एनर्जी इक्वल टू क्या होगा, 0 to L माइनस p इंटू एक्स का होल स्क्वायर अपॉन 2EI dx। कोई दिक्कत, अब देखो यहाँ पे ये हो गया 0 to L क्या हो जाएगा, p स्क्वायर x स्क्वायर माइनस तो प्लस हो जाएगा अपॉन 2EI dx। कोई दिक्कत, अब देखो इतना सा वैल्यू ये तुम्हारा कांस्टेंट है, ये तुम्हारा कांस्टेंट है, इसको बाहर कर लेते हैं, कर लो कितना हो गया, p स्क्वायर अपॉन 2EI, बाहर हो गई, बच गया क्या 0 to L x स्क्वायर dx। कोई दिक्कत, अब देखो p स्क्वायर अपॉन 2EI, यहाँ पे देखो x स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या, x क्यूब अपॉन 3, वो तो डिफरेंशिएशन हो जाएगा ना 2x, ये जगह तुम्हारा क्या x क्यूब अपॉन 3, इसको टोटल क्या लिख सकते हैं, और यहाँ पे क्या लिमिट भी पुट करना है, कहाँ से मतलब 0 to L, यहाँ पे लिमिट पुट करते हैं क्या हो जाएगा L हो जाएगी, तो यहाँ पे रख दो क्या p स्क्वायर L क्यूब अपॉन 3 into 2 कितना जाएगा 6EI, इसकी वैल्यू आई स्ट्रेन एनर्जी की वैल्यू। तो दिक्कत, स्ट्रेन एनर्जी अगर कोई पूछ दे सिंपली कितने होते हैं किसके लिए, कैंटिलीवर बीम के लिए, कितना हो गया p स्क्वायर L क्यूब अपॉन 6EI। कोई दिक्कत, अब मुझे किन चीजों की स्टडी करनी है, डिफ्लेक्शंस की। डिफ्लेक्शन मैंने भी पढ़ा था, डिफ्लेक्शन इक्वल टू 0 to L m अपॉन EI डेल m अपॉन डेल p dl। अब मैंने मोमेंट तो पहले फाइंड आउट कर लिया है, अगर इसी मोमेंट को, मोमेंट इक्वल टू कितना है तुम्हारा माइनस p इंटू x, इसी मोमेंट को एक बार अगर लोड के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव कर देते हैं तो मुझे फार्मूले में चाहिए डेल m अपॉन डेल p, ठीक है। यहाँ पे पुट करूँ तुम्हारा कितना वैल्यू आ जाएगा माइनस x, p तो खत्म हो जाएगा, बचिए माइनस x, इसी को फार्मूले में पुट करो, डिफ्लेक्शन इक्वल टू 0 to L, मोमेंट कितना है माइनस p इंटू x अपॉन EI इंटू डेल m अपॉन डेल p वैल्यू कितनी माइनस x dx। अब देखो यहाँ पे, अब देखो यहाँ पे कितना हो गया माइनस माइनस प्लस, ये जाएगा माइनस माइनस प्लस, बचेगा क्या p x इंटू x, कितना जाएगा p x स्क्वायर अपॉन EI dx। तो दिक्कत, लिमिट पुट करते हैं 0 to समझ में आया। नेक्स्ट कितना हो गया, डिफ्लेक्शन इक्वल टू 0 to L, ये देखो पहले ये p अपॉन EI की वैल्यू कांस्टेंट है, बाहर कर लेते हैं, कर लो p अपॉन EI की वैल्यू बाहर कर लेते हैं, 0 to L x स्क्वायर dx। ये हो गया हमारा p अपॉन EI x स्क्वायर का इंटीग्रेशन x क्यूब अपॉन 3, कितना लिमिट पुट कर दो 0 to L, तो कितना हो जाएगा p L क्यूब अपॉन DEI। ये होती है डिफ्लेक्शन ऑफ कैंटिलीवर बाय द स्ट्रेन एनर्जी मेथड। स्ट्रेन एनर्जी मेथड जो है सबसे सिंपलेस्ट मेथड है। अब कैसे सिमुलेट होगा मैं तुम भी देख लिए, क्या करना है, सिंपली मोमेंट मुझे फाइंड आउट करने हैं, अब मोमेंट की वैल्यू इसमें रख दो, तुम्हारा स्ट्रेन एनर्जी दे देगी, और डिफ्लेक्शन वाले में रख दो और उसको एक बार डेरिवेटिव कर दूंगा, हमारा डिफ्लेक्शन। कोई दिक्कत, समझ में आ गया? यस सर। चलो पहले यहां से नोट करो स्लोप को, स्लोप देखो स्लोप तुम्हारा क्या बोलता है, 0 to L m अपॉन EI डेल m अपॉन डेल mi dl। ठीक है, मतलब इमेजिनरी मोमेंट के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करने हैं। इमेजिनरी मोमेंट कहाँ से आएगा, तुम्हारे क्वेश्चंस में तो नहीं गिवन है इमेजिनरी मोमेंट के बारे में, यहाँ पे क्या गिवन है, लोड गिवन है सिर्फ, ठीक है।
अब देखो टोटल लेंथ था ये l, हम लोग क्या कर रहे थे क्रॉस सेक्शन कट कर लिए थे, कितने डिस्टेंस है l डिस्टेंस। अगर क्वेश्चन में नहीं है मोमेंट इमेजिनरी मोमेंट तो तुम्हें खुद से मानने पड़ेंगे, तो मैंने क्या कर दिया एक इमेजिनरी मोमेंट को कंसीडर कर दिया। कोई दिक्कत? अब इस केस में मुझे मोमेंट निकालना है, निकालो टोटल मोमेंट इक्वल टू कितना हो जाएगा माइनस p into x, ये तो होगी लोड की वजह से, और एक तुम्हारा इमेजिनरी खुद अप्लाई की होगी, कितना हो जाएगा माइनस mi। कोई दिक्कत? अब इस मोमेंट को क्या करना है इमेजिनरी मोमेंट के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करना है, क्योंकि मुझे इसकी वैल्यू चाहिए। तो देखो कितनी हो जाएगी, ये वैल्यू क्या है, ये तो 0 हो जाएगी, तो वो mi को टर्म है ही नहीं, ये वैल्यू 0 बच गया क्या mi, इसका कितना हो जाएगा -1। इसी वैल्यू क्या करेंगे यहाँ पे पुट करेंगे, करके देखते हैं। i इक्वल टू कितना हो गया 0 to l, मोमेंट की वैल्यू कितनी है -p into x minus mi अपॉन ei डेल m अपॉन डेल mi की वैल्यू कितनी है -1 dx। अब देखो इसको इमेजिनरी माने तो इसको 0 कर दो, खत्म। कोई भी क्वेश्चन हो जहां पे अगर ये वाले p वाले वेक्टर को नहीं दिया रहेगा वहां तुम p मान लेना, जहां पे mi नहीं दिया रहेगा वहां mi मान लेना। बाद में क्या करना है उसे खत्म करके 0 कर दो, इमेजिनरी मान के रखे थे। समझ में आ गया क्या करना है? अब देखो इसको सॉल्व करो, क्या -p into x -1 कितना हो जाएगा प्लस px हो जाएगा, कितना हो गया i equal to 0 to l p into x upon ei dx। तो दिक्कत p upon ei वैल्यू कांस्टेंट बाहर कर लो, p upon ei वैल्यू बाहर कर लो, बच गया कितना 0 to l x dx। ठीक है, अब देखो इसको सॉल्व करो, इसे सॉल्व करो, देखो कितना हो जाएगा p upon ei x का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा x स्क्वायर अपॉन 2, कितना लिमिट 0 to l, तो कितना हो जाएगा p l स्क्वायर अपॉन 2ei। यही तो तुम्हारा स्लोप होता है स्लोप। अब कोई भी क्वेश्चन जो तुम्हारा एसएससी जीई में आएगा वो तुम्हारा इसी तरह आएगा, वो तो डायरेक्ट वैल्यू पूछ देता है, फार्मूला पूछता है कितने तुम्हारे डिफ्लेक्शन की वैल्यू हुई, स्ट्रेन एनर्जी की वैल्यू कितनी थी p स्क्वायर lq अपॉन 6ei, डिफ्लेक्शन की वैल्यू कितनी निकली p lq अपॉन 3ei, और स्लोप की वैल्यू कितनी निकली p l स्क्वायर अपॉन 2ei। ये दैट्स में फॉर्मूले याद रखना, और नहीं याद रखना है क्या करने हैं, सिर्फ और सिर्फ स्ट्रेन एनर्जी के फॉर्मूले रखो। कोई भी क्वेश्चन दे मोमेंट फाइंड आउट करो, एक बार लोड के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव कर दो डिफ्लेक्शन, एक बार इमेजिनरी मोमेंट के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव कर दो स्लोप, काम खत्म। कोई भी क्वेश्चन आ जाए यही चीजें तुम्हें अप्लाई करनी है। मोमेंट तो निकाल सकते हैं ना एटलीस्ट, क्योंकि मैंने तुम्हें शेयर फोर्स वैल्यू मोमेंट डायग्राम पढ़ा है ना, ये पढ़ चुका है, ठीक है, तुम्हें ही पढ़ा देंगे, ठीक है। तो इमेजिनरी मोमेंट तुम्हें वहां से मोमेंट निकाल लिए, बस डिफ्लेक्शन फाइंड आउट कर सकते हो, कोई दिक्कत